अस्सलाम वालेकुम। शाहजहान आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों, क्रैंक को ग्रैंड करवा लिया है। अब इसके 30 के पीस लग गए हैं और बाकी इसकी केम के जो बुश हैं वो भी न्यू लगाए हैं, केम भी न्यू लगाई है। क्योंकि जब केम न्यू लगाते हैं तो फिर वो बुश वो समझो कि पहले भी डाउन होते हैं तो फिर वो मज़ा नहीं बनता है, दोबारा से न्यू एक लाइन बनती है। तो वो लाइन सारा कुछ समझो कि क्रैंक शाफ्ट की भी लाइन और दूसरा केम शाफ्ट की भी लाइन, ये सारा कुछ कंप्लीट करवा लिया है। तो इसकी अब ये थर्स वाशलें साइड वाली ये भी लगा रहे हैं, चेक कर रहे हैं मुकम्मल। पहले वाली वो डाउन थी तो वो निकाल दी हैं और ये लगा दी हैं। तो बाकी जो ख़र्चा है ना इसका, वो लिया है 6,000 रुपया फाउंड्री वालों ने। मुकम्मल हेड फेस का और सारा कुछ जो ख़र्चा है कंडक्टर राड का, क्रैंक का, सारा ये ख़र्चा। और जो पीस है ना वो मेरा ख़्याल में 42 या 4300 रुपए के पीस हैं इसके पीस। और साथ मेरा ख़्याल में कोई एक दो चीज़ और भी थी छोटी सी। तो ये इसका ख़र्चा है। बाकी ये देख रहे हो कि फेस हो गया है। अब इसकी सीटें लगाएंगे और सीटें लगा के फिर ये हमें मिलेगा। तो अभी मिला नहीं है आज, क्योंकि इसकी ना सीटें नहीं लग सकी हैं। अब शाम हो गई थी तो काम उन्होंने बंद कर दिया और सुबह से सीटें लगा देंगे। बहुत बेहतरीन ज़बरदस्त हो गया फेस के साथ। ये रंग है क्रिस्टल कंपनी का है, बहुत अच्छे वाला रंग है, महंगा है और ये होता भी थिनर के साथ है। ये भी चेक कर रहे हैं तो ये भी ख़रीदना है क्योंकि रंग करना है सारा कुछ और अच्छे वाला। और ये बहुत अच्छा रंग है, महंगा होता है काफ़ी। और अगर ये समझो कि थोड़ी सी मोटी तह लगाएं तो फिर काफ़ी इसका ख़र्चा भी बढ़ जाता है। तो ये थिनर के साथ किया जाता है, पेट्रोल या इसके साथ नहीं होता है, तारपीन वगैरह के साथ। तो बाकी आप देख लें, बहुत अच्छे वाला रंग है, कारों पे यही रंग करते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक करना, चैनल पे न्यू हो सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफ़िज़।